हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संतोष पांडे आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं होम्योपैथी की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मेडिसिन और इसका नाम है हायोसाइमस नाइगर। हायोसाइमस नाइगर न केवल मेंटल डिजीज़ के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, बट कुछ कंडीशंस जैसे कफ है या ट्विचिंग है उसके लिए भी बहुत अच्छा काम करती है। तो चलिए जानते हैं इसके 5 बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सिम्टम। यदि आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर से देखिए, क्योंकि मैं इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस मेडिसिन के बारे में देने जा रही हूँ। हायोसाइमस नाइगर सोलेनेसी फैमिली को बिलोंग करती है और आपको मालूम है बेलेडोना स्ट्रेमोनियम जैसी जो मेडिसिन है वो भी सोलेनेसी फैमिली के मेंबर्स हैं और ये सारे के सारे ब्रेन पर बहुत अच्छा कार्य करते हैं। तो ये जो मेडिसिन है हायोसाइमस नाइगर, ये ब्रेन पर एक्ट करके या नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करती है और फर्स्ट सिम्टम के रूप में जानते हैं कि क्या प्रोड्यूस करती है या किन रोगों में दिया जाता है। तो इसमें इंक्रीज सेरिब्रल एक्टिविटी हो जाती है, यानी ब्रेन की जो एक्टिविटीज़ होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इसके कारण से जो पर्सन है तो उसमें मेनिया या उन्माद जैसे लक्षण प्रकट होते हैं। यानी कि जो पर्सन का एनर्जी लेवल होगा वो बहुत ज़्यादा होगा, एक्साइटेड होगा, बहुत ज़्यादा बात करने वाला होगा, इवन यहाँ तक कि वो टॉकेटिव है, यानी कि उसमें जो बातचीत करना है वो लगातार बात करने वाला पर्सन होता है। और इसीलिए हम इसे वो जो है एक्यूट यानी नया उन्माद पैदा हुआ है, सब एक्यूट यानी थोड़ा सा पुराना हुआ है, और क्रॉनिक यानी लंबे समय से चले आ रहे मेनिया में इस मेडिसिन को देते हैं। कई बार आपने ऐसा देखा होगा जो पर्सन होते हैं या पेशेंट्स होते हैं या रोगी होते हैं वो पागलपन के फीचर्स लिए हुए रहते हैं, यानी कुछ भी बड़बड़ाते हैं, कुछ भी कहते हैं। उनकी एक्टिविटीज़ या उनका बिहेवियर से आपको पता चल जाता है कि ये नॉर्मल नहीं है। तो ये हायोसाइमस में अक्सर दिखाई देता है, या ये जो पेशेंट्स होते हैं वो क्वारलसम भी होते हैं, यानी झगड़ालू प्रवृत्ति के होते हैं, अपने अजीब से बिहेवियर की वजह से झगड़ा मोल ले लेते हैं। इसके साथ साथ में कुछ जो रोग होते हैं जैसे स्किज़ोफ्रेनिया होता है, जो एक मेंटल डिसऑर्डर है जिसमें विचारों से संबंधित एबनॉर्मलिटी पाई जाती है। तो ये स्किज़ोफ्रेनिया में के लिए एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, विशेष तौर पे पैरानॉइड स्किज़ोफ्रेनिया, जहाँ पर जो व्यक्ति है वो दूसरों के ऊपर बहुत ज़्यादा संदेह करता है और उसे ऐसा लगता है कि जैसे ये कोई पर्सन है वो उसे मारने वाला है या उसको धोखा दिया है या फिर उसको पॉइज़न खिला देगा, और इसीलिए वो अपने रिलेटिव या फ्रेंड्स के हाथ से इस शक की वजह से कोई भी चीज़ खाना पसंद नहीं करता है या साफ मना कर देगा और एक्सप्रेस भी कर देगा कि उसे ये सब चीज़ें नहीं चाहिए। जो एक और इम्पॉर्टेंट सिम्टम मिलता है इसमें ब्रेन से रिलेटेड, और वो है मेनिया का एक टाइप जिसे हम लेसीवियस मेनिया कहते हैं। लेसीवियस मेनिया यानी कि जो पर्सन होता है या पेशेंट होता है वो इमोडेस्ट होता है, यानी शालीन नहीं होता, यानी अपना जो उसका बिहेवियर होता है वो ऑब्सीन होता है, यानी कि वो अपने जेनाइटल ऑर्गन्स होते हैं, जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं, उनको एक्सपोज कर देता है, कवर नहीं करना चाहता। तो आपने भी कई बार ऐसे लोगों को देखा होगा, और यहाँ पर जब ये एक्सपोजर होता है या इस तरह की बातें करता है या उसको अपने प्राइवेट पार्ट्स को दिखाता है बार बार, तो ये सारी सिचुएशन लेसीवियस मेनिया के अंतर्गत आती है, जो मेनिया का एक प्रकार है और उसमें हायोसाइमस बहुत ही अच्छा कार्य करती है। दूसरे सिम्टम की तरफ चलते हैं और ये होता है ट्रेम्युलसनेस। ट्रेम्युलसनेस का मतलब होता है कपकपाहट। तो यहाँ पर पेशेंट जो होता है उसके शरीर में कपकपाहट पाई जाती है और ये वीकनेस यानी कि कमज़ोरी जैसे फीचर के साथ एसोसिएटेड होती है, यानी पेशेंट को ऐसा लगता है कि वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और उसके कारण उसमें शरीर में कपकपाहट मिलती है।
एक और फीचर जो इसमें मिलता है वो है ट्विचिंग ऑफ मसल्स। और जितने भी शरीर के बॉडी के मसल्स होते हैं तो उसमें सिंगल मसल्स या ग्रुप ऑफ मसल्स इनमें ट्विचिंग मिलती है, और इसीलिए ये जो मेडिसिन है वो कोरिया के लिए दी जाती है। कोरिया यानी कि उसमें भी जो मसल्स होते हैं शरीर के वो ट्विच करते हैं, जर्क करते हैं। जैसे आपको पेशेंट का अपीयरेंस ऐसे और इस तरीके से जर्किंग टाइप का उसका बॉडी में दिखाई देगी। तो ये जर्किंग, ट्विचिंग अलॉन्ग विथ वीकनेस, ये हायोसैमस का दूसरा बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फीचर है। तीसरे सिम्टम की तरफ चलते हैं, डेलीरियम ट्रेमेंस। ये जो मेडिसिन है ये डेलीरियम ट्रेमेंस के लिए दी जाती है। ये एक ऐसी अवस्था होती है जब कोई भी व्यक्ति जो अल्कोहल यानी शराब के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो और कंटिन्यूअस उसका सेवन करता है, और बाद में जब वो छोड़ देता है, कंप्लीट एब्स्टिनेंस हो जाता है, तो 4 से 5 दिन के बाद में उसमें कुछ विशेष लक्षण आने लगते हैं, जैसे कि पूरी बॉडी की शेकिंग होना यानी कपकपाहट होना, एंजाइटी होना, नौजिया यानी जी मिचलाना, वोमिटिंग होना, रेस्टलेसनेस यानी कि बेचैनी होना। तो ये जो सारे फीचर्स होते हैं डेलीरियम ट्रेमेंस के वो इसमें पाए जाते हैं। आपको मालूम है कि अगर डेलीरियम ट्रेमेंस को हमेशा मेडिकल सुपरविजन में ऑब्ज़र्व किया जाना चाहिए। जब किसी भी व्यक्ति का अल्कोहल छुड़ाया जाता है और वो पहले लगातार सेवन करता आ रहा है लेकिन अब छोड़ दिया है, तो उसके लिए जो डेज़ होते हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि डेलीरियम ट्रेमेंस जो है वो लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है। तो ये मेडिकल सुपरविजन में किया जाता है, और हायोसैमस इस कंडीशन के लिए एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो ये था इसका तीसरा सिम्टम। चौथा सिम्टम ये भी ब्रेन से रिलेटेड है, और वो है कन्वर्जन्स यानी झटके आना, जैसा कि आप मिर्गी में या एपिलेप्सी में देखते हैं। तो ये विशेष तौर पे एक इन्फेंटाइल कन्वर्जन्स के रूप में दिखाई देते हैं, यानी कि नवजातों में होने वाले झटके। ये हो सकता है कि कभी फीवर आ गया है उसके कारण से हो सकते हैं, या दूसरे वजह से भी हो सकते हैं, जैसे बच्चा बहुत ज़्यादा डर गया है तो उस कारण से भी हो सकते हैं। तो ये जो कन्वर्जन्स होते हैं इसमें पेशेंट की जो बॉडी होती है उसमें ट्विचिंग होती है, जर्किंग होती है, ये फीचर्स आते हैं इन्फेंटाइल कन्वर्जन्स में। दूसरे टाइप के जो कन्वर्जन्स पाए जाते हैं वो ऐसे फीमेल्स में जिन्होंने बच्चों को जन्म दिया है और उनका जो परपेरियल पीरियड हुआ है, यानी जन्म के बाद वाला जो पीरियड होता है जिसे परपेरियम कहते हैं, उस समय अगर उनको कन्वर्जन्स आते हैं तो वहाँ पर इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। उसमें भी कन्वर्जन्स में ट्विचिंग, जर्किंग यानी कि क्लॉनिक कन्वर्जन्स, जिस कन्वर्जन में ट्विचिंग और जर्किंग होती है उसे क्लॉनिक कन्वर्जन कहा जाता है। उस सिचुएशन में हायोसैमस का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये परपेरियल कन्वर्जन्स के लिए दी जाती है। नेक्स्ट सिम्टम इसका बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये फिज़िकल सिम्टम से रिलेटेड है, और वो है कि कफ यानी खांसी आना। ये जो पेशेंट्स होते हैं इनमें खांसी अक्सर देखी जाती है, और ये ऐसा देखा गया है कि इसमें प्रोलॉन्ग्ड या एलोंगेटेड यूवुला, यानी जैसे हम छोटी जीभ बोलते हैं जो हमारी जीभ के बेस के ऊपर दिखाई देती है, और ये जब लंबी हो जाती है टंग की यानी जीभ की रूट को टच करती है, और इसमें पेशेंट को बहुत ज़्यादा खांसी आती है। और ये जो खांसी होती है उसकी विशेषता होती है कि जब पेशेंट लाइंग डाउन पोजीशन में होता है तो ये बढ़ जाती है। रात के समय ये इसमें देखा गया है कि बढ़ती है, खाने से, पीने से, बात करने से
भी इसमें इजाफ़ा होता है। तो ये कफ़ की सिचुएशन है, और जब कोई भी सफ़र कर रहा है कि उसमें लाइंग डाउन पोजीशन में है, नाइट में आ रही है, टॉकिंग यानी बात करने से, गाने से, साथ ही साथ में कुछ खाने या पीने से अगर ये कफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वहाँ पर हायोसाइमस का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देता है। तो ये कफ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है, और इसका कंपैरिजन हम कर सकते हैं ड्रोसेरा से, कि ड्रोसेरा भी there is an aggravation in cough while lying down and at night। तो ये दोनों मेडिसिन कंपैरेबल है। तो देखा आपने कि हायोसाइमस कितनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है। ये बहुत सारे रोगों में की दी जाती है, विशेष रूप से ब्रेन से रिलेटेड, जहाँ पर सेरिब्रल एक्टिविटी इंक्रीज़ है लेकिन वहाँ पर इन्फ्लेमेशन नहीं है। जैसे कि बेलेडोना होती है, बेलेडोना में जब सेरिब्रल या मेनिंजेस या इनका इन्फ्लेमेशन होता है, इनका इन्फेक्शन होता है, उसके कारण से ये ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती है, जैसे कि मेनिया। तो इस मेडिसिन में लेसिवियस मेनिया पाया जाता है, लेकिन बेलेडोना में वायलेंट मेनिया पाया जाता है, यानी कि उसमें एंगर और वायलेंस, हिंसा जो है वो ज़्यादा देखने को मिलती है। थर्ड कंपैरेटिव मेडिसिन है स्ट्रेमोनियम। स्ट्रेमोनियम यानी धतूरे से बनने वाली मेडिसिन, और इसमें रिलीजियस मेनिया पाया जाता है, यानी कि धार्मिक उन्माद। कई लोगों को आपने देखा होगा कि वो पूजा पाठ करते हैं और बहुत समय तक ये पूजा करते रहते हैं, और जगह जगह पर या उनके घर में भी देखेंगे तो आप भगवान के फोटोग्राफ्स बहुत ज़्यादा होते हैं। बातें भी करेंगे तो धर्म के बारे में करेंगे, तो रिलीजियस मेनिया है जो कि स्ट्रेमोनियम में पाया जाता है। ये तीनों मेडिसिन्स जो हैं वो सोलेनेसी फैमिली को बिलोंग करने वाली है। तो देखा आपने कि होम्योपैथिक मेडिसिन का कितना ज़्यादा वाइड स्कोप है, कि ये इवन ब्रेन की डिजीज़ेस जैसे पैरानॉइड, स्किज़ोफ्रेनिया, डेलीरियम ट्रेमेंस, मेनिया, परपेरियल कन्वर्जन्स, इन्फेंटाइल कन्वर्जन्स, इन सारे रोगों में बहुत अच्छा काम करती हैं। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और आपके लिए यूज़फुल साबित होगी, और यदि आपको यूज़फुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर ज़रूर से प्रेस करिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और यदि आप मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाके अपना क्वेश्चन टाइप करिए, उसका आंसर मैं ज़रूर से दूंगी। और यदि आप मुझसे लाइव कंसल्टेशन चाहते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप आयुष क्योर ऐप पर जाइए, उसका लिंक मैंने दे दिया है, और वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि कैसे आयुष क्योर ऐप पर रजिस्टर करना है, और आप अपॉइंटमेंट लेके मुझसे लाइव कंसल्टेशन ले सकते हैं। तीसरा, एक और फैसिलिटी स्टार्ट किया है कि यदि आपको कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, और तो ये मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूँगी, तो आप उस व्हाट्सएप नंबर पे अपना क्वेश्चन टाइप करके मुझे भेज सकते हैं। इससे आपको पर्सनलाइज्ड आंसर मिल सकेगा और आपके क्वेश्चन को दूसरे और देख नहीं पाएंगे। तो इसी के साथ स्टे हेल्दी विथ होम्योपैथी। थैंक यू।